الحمد لله رب العالمين، وصلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين الناس، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين. موضوع ناظرین، آج کی گفتگو کا موضوع ہے دین اسلام میں ادب کی اہمیت. آج انشاءاللہ ہم ادب کی اہمیت کو سمجھیں گے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ادب کی تعریف کیا، ادب کہتے کسے. امام جوزجانی علیہ رحمہ نے اپنی کتاب التعریفات میں ادب کی تعریف یوں بیان کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ الامر المتوسط بین الافراط والتفریط، کہ ادب جو ہے یہ افراد اور تفرید کے درمیان متوسط کام کو کہتے ہیں. سادہ بات میں آپ یوں سمجھ لیجیے، ادب کیسے کہتے ہیں؟ ادب اسے کہتے ہیں کہ جس شخص کا جتنا حق ہے اسے اتنا دے دینا، یہ ادب ہے. ناظرین، آپ کے سامنے ابتدا میں جو میں نے حدیث بیان کی، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کل یوم تطلع فیہ الشمس یعدل بین الناس صدقہ. اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر وہ دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے، درمیان عدل کرنا یہ صدقہ ہے. یعنی اگر کوئی شخص لوگوں کے درمیان عدل کر رہا ہے تو یہ بھی صدقہ ہے. اور فرمایا کہ ہر وہ دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے، وہ ہے سورج بہت روزے طلوع ہوتا ہے مومن، تو ہر روز عدل کرنا یہ بھی صدقہ ہے. جو شخص ہر روز عدل کر رہا ہے تو اس کو صدقہ کا ثواب ملے گا. اور مزید یہ کہ حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ کسی مسلمان بھائی کو مسکرا کر دیکھنا، یہ بھی صدقہ ہے. ادب کے حوالے سے مزید وضاحت آتی ہے سورہ نساء آیت نمبر 135 میں، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں: یا الذین آمنوا قوامین بالقسط شہداء لله ولو على انفسهم او الوالدین والاقربین. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، تم انصاف کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو، اس حال میں کہ تم اللہ تعالیٰ کے لیے گواہی دینے والے ہو، خواہ یہ انصاف کی جو گواہی ہے تمہارے اپنے خلاف جاتی ہو، یا تمہارے والدین کے خلاف جاتی ہو، یا تمہارے رشتے داروں کے خلاف جاتی ہو. یعنی عدل کے قیام کے حوالے سے اسلام یہ کہہ رہا ہے کہ عدل کا بول بالا ہونا چاہیے، حد و قسط کا نظام قائم ہونا چاہیے. اس عدل کے بول بالا ہونے کے لیے، اس عدل کے جب وہ قیام کے لیے، اگر جو ہے یہ عدل کا جب وہ نظام جب وہ خواہ اس کی گواہی تو وہ رشتے داروں کے خلاف ہی کیوں نہ جاری، والدین کے خلاف ہی کیوں نہ جاری، خود اپنے خلاف ہی کیوں نہ جاری ہو، تب بھی اس عدل و قسط کے نظام کے لیے جب وہ کھڑا ہوا جائے، اس کے لیے کوشش کی جائے، عدل و قسط کا نظام قائم کیا جائے. سورہ نحل آیت نمبر 90 میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں: ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان. بے شک اللہ تعالیٰ جو وہ عدل کرنے کا اور احسان کا حکم دیتا ہے، لوگوں کے ساتھ جو وہ عدل کیا جائے اور احسان کیا جائے، اس سے سلوک کیا جائے، اس چیز کا بے شک اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 46 میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وما ربک بظلام للعبید. اور آپ کا رب جب وہ ظالم لوگوں پر جب وہ اور آپ کا رب جب وہ اپنے بندوں پر جب وہ بالکل بھی ظلم کرنے والا نہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ لوگوں پر جب وہ ظلم کرنے والے نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو عادل ہے، اللہ کی ذات تو سراپا عدل ہے، وہ ذات تو عدل کرتی ہے اور عدل جب وہ کا مطالبہ کرتی ہے، تو وہ ذات جب وہ بندوں پر ظلم نہیں کرتی. اگر لوگوں پر جب وہ مسائب آ رہے ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں، یا آفتیں آ رہی ہیں، زلزلہ سیلاب وغیرہ آ رہا ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں ہے، بلکہ یہ تو خود قرآن نے بیان کر دیا. سورہ روم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. کہ خشکی اور تری میں جو فساد برپا ہے، یہ تو لوگوں کے اعمال کی وجہ سے ہیں، لوگوں کی بدعمالیاں ہیں، اس کی وجہ سے خشکی اور تری میں فساد. سورہ مائدہ آیت نمبر 8 میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں: اعدلوا هو اقرب للتقوى. اور تم عدل کیا کرو، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. یعنی عدل کرنا، لوگوں کا ان کا جائز حق پورا پورا دینا، یہ تقوی کے قریب ہے. اور تقوی کے حوالے سے
कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हुदल्लिल मुत्तकीन, कुरान मजीद के जरिए से हिदायत जो मिलेगी वो किनको मिलेगी? मुत्तकी लोगों को मिलेगी, जो तक्वा की रविश पर गामजन है उनको मिलेगी। सूरह निसा आयत नंबर 58 में अल्लाह ताला फरमाते हैं وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ। अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे कि ऐ मुसलमानों, जब भी तुम लोगों के दरमियान जो वो फैसला करवाओ, लोगों के कोई तनाज़ात हो गए, झगड़े हो गए, उसके दरमियान अगर कोई फैसला करवाने का मामला हो, तो जब भी तुम लोगों के दरमियान फैसला करवाओ, अंतह करू बिल हक, तो तुम जो वो इंसाफ के साथ जो फैसला करवाओ। यानी इस आयत मुबारक में ये बात वाज़ह की जा रही है, अगर किसी शख्स को मुंसिफ की जिम्मेदारी दी जा रही है, लोगों ने कहा कि जनाब आप हमारे इस नाजे में फैसला कर रहे हैं, आप मुंसिफ है, आपको हम देखो सालिस बनाते हैं, आप फैसला कर रहे हैं, तो जो शख्स मुंसिफ हो उसकी बड़ी अहम जिम्मेदारी है, उसे चाहिए कि वो लोगों के दरमियान इंसाफ के साथ फैसला करवाए। वो यह ना देखे कि एक फरीक जो है, एक पार्टी जो है, ये मेरी मेरी जो वो जाने वाली है या मेरे रिश्तेदार हैं, ठीक है, या मेरे बिजनेस कलीग्स हैं वगैरह, नहीं, इंसाफ का नाम उठा कर। हमने देख लिया सूरह निसा आयत नंबर 135 में के इंसाफ के कयाम के लिए जो गवाही दी जाए, अगर ये गवाही जो इंसान के खुद अपने खिलाफ भी की ना जाए हो, ठीक है, वालिदैन के खिलाफ ना, रिश्तेदारों के खिलाफ ना, तब भी इंसाफ के कयाम के लिए खड़ा हो। सूरह शूरा आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वकुमिलु लिअदिला बैना, और मुझे हुक्म दिया गया है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान अदल कायम, क्या वो शख्स जो के लोगों को अदल का हुक्म देता है और वो खुद सिराते मुस्तकीम पर गामजन हो, क्या ये शख्स और दूसरा शख्स वो जो के जालिम हो और सिराते मुस्तकीम पर गामजन ना हो, लोगों पर जुल्म करता हो, क्या ये दोनों बराबर हो सकते? एक आदिल और जालिम कैसे बराबर हो सकते? एक मुंसिफ और एक बेइंसाफी करने वाला कैसे बराबर हो सकता है? यकीनन बराबर नहीं हो सकता। वतमत कलिम रब्बी का सिदकन व अदला, और तुम्हारे रब की बात जो वो पूरी हो गई है सच्चाई के अंदर भी और इंसाफ में भी। साहिब ने बताया तुम्हारे अरे ईमान से कि वतमत कलिम रब्बी का, और तुम्हारे बात और तुम्हारे रब की बात जो पूरी हो चुकी है सिदकन व अदला, सच्चाई में भी और अदल में। सच्चाई के लिहाज से भी देखिए अल्लाह ताला की बात, अल्लाह ताला का हर लफ्ज हर हर्फ जो सच्चाई पर हो और अदल पर हो। अदल के हवाले से हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुनिया में अगर किसी सींग वाली बकरी ने अगर किसी बगैर सींग वाली बकरी को दुनिया में मारा होगा, उसके साथ जुल्म ज्यादती की होगी, तो कयामत के दिन अल्लाह ताला का अदल का इजहार इस तौर पर होगा कि बगैर सींग वाली बकरी को कयामत के दिन सींग दिए जाएंगे और उससे बदला लेने को कहा जाएगा। ये है अल्लाह सुब्हान व तआला का। सूरह मायदा आयत नंबर 20 में अल्लाह ताला फरमाते हैं وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا, اور اے مسلمانوں دیکھو تمہیں کسی قوم کی دشمنی جو ہو اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل نہ کر سکو۔ اعدلوا هو اقرب للتقوى, دیکھو تم عدل کیا کرو, یہ تو جو ہے نا تقوی کے بہت قریب ہے, یہ تو جو ہے نا تقوی پر جو ہے نا انسان کو گامزن کرتا ہے, تقوی کے بہت قریب ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 21 اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنْ حَكَمْتَ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ فیصلہ کریں, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ فیصلہ کریں ان لوگوں کے درمیان تو فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ, تو لوگوں کے درمیان اصلاح, لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی تلقین ہے کہ اگر آپ لوگوں کے درمیان فیصلہ کروائیں تو فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ, تو آپ لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ۔ حدیث مبارکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
कि ला वरारा वला सिराब, ना तुम किसी को नुकसान पहुंचाओ और ना तुम्हें नुकसान पहुंचाया जाए। यानी जब अदल नहीं होता तो फिर क्या होता है? नुकसान होता है, जुल्म होता है, ज्यादती होती है। तो ये चीज जुल्म ज्यादती अल्लाह को पसंद नहीं है, ना कोई शख्स किसी को नुकसान पहुंचाए ना वो नुकसान पहुंचाए। और आमतौर पर ऐसे ही होता है कि मुकाफाते अमल हुआ करती है कि कोई किसी को नुकसान पहुंचाता है तो फिर अदल उसे नुकसान पहुंचाया जाता है। और बाद आजमाइश के तौर पर भी हो जाता है कि अगर किसी ने बहुत नेक मुत्तकी है उससे अगर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया तो बतौर आजमाइश के अल्लाह ताला ये कि उसे दुनिया में जो नुकसान मसाइब आलाम इन चीज़ों से जो दूचार कर जैसा कि हदीस का आता है कि मोमिन को अगर कांटा भी चुभता है तो उससे उसकी खताएं भी माफ होती है और अगर कोई बहुत ही नेक मुत्तकी है तो उससे दर्जा भी मजबूत। سورہ اعراف آیت نمبر 29 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قل امر ربی بالقسط، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے کہ میرے رب نے تو مجھے انصاف کا حکم دیا ہے۔ اللہ غور فرمائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں قل، کہ اللہ تعالیٰ جب انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ نبی آپ کہہ دیجئے کہ امر ربی بالقسط، کہ میرے رب نے تو مجھے انصاف کا حکم۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انصاف اور حکم ہے تو پھر ہم کہاں ہیں؟ سنن ابی داؤد کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگ جو انصاف کریں تو یہ ان کے لیے فائدہ مند ہے اور اگر ظلم کریں تو یہ ان کے لیے وبال جہاں۔ اگر کوئی انصاف کرے گا تو اس کا اپنا فائدہ ہے، قیامت کے دن یہ کہ اسے اللہ تعالیٰ نے یہ پاس پوچھ نہیں کریں گے بلکہ یہ کہ اجر اور ثواب ملے گا، اس کے درجات بلند ہوں گے، اس کے نامہ اعمال میں نیکیاں ہوں گی۔ اگر ظلم کرے گا تو وہ دنیا میں تو شاید وہ کسی اعلیٰ درجے کا فائز ہو جائے، دنیا میں تو اسے کچھ جو وہ مال و دولت وغیرہ مل جائے، لیکن آخرت میں جو وہ سکون نہیں اس کے، آخرت میں اس کے لیے یہ چیز کی ناانصافی کرنا یہ وبال جان بن جائے گی، آخرت بہت خسارے والا۔ شاکر مصابی حدیث موجود ہے اور اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حکمرانوں سے تلقین کر رہے ہیں اور حکمرانوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں فَإِذَا عَدَلَ كَانَ لَهُ اَجْرٌ، کہ جب حکمران عدل کریں تو ان کے لیے اجر، کہ اگر حکمران بھی عدل کریں گے تو وکیل بھی ان کے لیے اجر۔ یعنی ایسا بھی اسلام میں کیا جا سکتا تھا کہ حکمرانوں کے لیے عدل کا کیا جانا ان کی ذمہ داری ہوتا، ان کی جب وہ آفیشل ڈیوٹی ہوتی ہے ان کے لیے آبلیگیٹری ہوتا اور اس پر ان کے لیے اجر نہ ہوتا، لیکن اگر حکمران بھی عدل کرے گا تو اس کو بھی اجر ملے گا، اس کو بھی ثواب ملے گا۔ اور جتنا یہ کہ مشکل معاملات میں عدل ہوگا، ٹھیک ہے، ٹف سچویشنس میں عدل ہوگا تو واقعتا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ اجر بھی انشاءاللہ اتنا ہی زیادہ۔ اور منصف کی ذمہ داری تو بہت ہی اہم بھی ہوتی ہے، بہت ہی نازک بھی ہوتی ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص کو منصف بنایا جائے تو اس کی مثال تو ایسی ہے، اس کی کیفیت تو ایسی ہوئی ہے کہ اسے الٹی چھری سے لوگ ذبح کرتے ہیں۔ سیدھی چھری جو ہوتی ہے وہ تیز ہوتی ہے، اس کی دھار تیز ہوتی ہے، اس سے اس شخص جو آسانی سے ذبح ہو جاتا ہے۔ الٹی چھری جو ہے اس سے ذبح ہونا ان میں جو تکلیف اذیت ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو آپ سب کو اسی میں فرمایا کہ جس شخص کو منصف بنایا گیا اسے تو گویا کہ الٹی چھری سے دور سے بات کرتی ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 188 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقْرُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں دیکھو تم آپس میں ایک دوسرے کے بعد جب وہ باطل طریقے پر ناحق طریقے پر مت وَتُدُّو بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، اور دیکھو تم مالوں کو جب حکام کے پاس اس ارادے سے نہ پہنچاؤ کہ لیتا کنو فریقم اموال الناس، تاکہ تم جب وہ لوگوں میں سے کسی فریق کے مال کو جو کھا جو ہڑپ کر، مثلا کوئی زمین کا جب وہ تنازع تھا، ٹھیک ہے، تو کسی نے جب وہ سرکاری افسر کو جب وہ رشوت وغیرہ دے دی اور رشوت دے کر جب وہ ناجائز طور پر زمین جب وہ اپنے نام ٹرانسفر کروا لی، ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، ٹھیک نہیں، اسی چیز کی طرف اشارہ دلایا جا رہا ہے کہ
बातें तरीके पर नाहक तरीके पर मत खाओ और दूर बिहार या वो काम और देखो माल वो काम तक जब वो इस इरादे से इस नियत से ना पहुंचाओ कि तुम मेरी रिश्वत के तौर पर जब वो घरानों को रिश्वत ना दो कि तुम जब वो लिता पूर्व फरीक में हमारी नासी इन लोगों में से किसी फरीक के बाद जब तुम खा लो उनकी जमीन वगैरह उनकी जायदाद हड़प कर लो तो ऐसा मत करो इसमें कि तुम जब वो गुनाह के जरिए से जब किसी का माल जब हड़प कर लो ठीक है हथियार भी जायज नहीं और अंतिम तालक वो हालांकि तुम जानते हो कि ये गलत है तुम गलत तरीके से नाजायज तौर पर जमीन को या जायदाद अपने नाम पर करवा लो जानते बूझते ऐसा काम हदीस की कुतुब के अंदर वाक्य आता है मजूर वाक्य है आपने भी सुना होगा सीरत के शाम में भी और दीगर हदीस की कुतुब में भी वाक्य बयान होता है कि जब हजरे अस्वद को नसब करने का मामला पेश आया तो उस पर ये कि तनाजा पेश आया कि हर एक की ख्वाहिश थी हर सरदार की कि मैं नसब करूँ मैं नसब करूँ तो तय वो ये हुआ कि जो शख्स पहले पहुंच जाएगा ठीक है मस्जिद हराम में तो वो नसब करेगा जब पहुंचे लोग तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे आप देखिए कि हालांकि हक तो जो बात तय हुई थी तो उसके नतीजे में तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा था लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर भी अदल का मामला किया ठीक है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया सब कुछ शरीक किया एक चादर मंगवा ली बड़ी चादर उसके दरमियान में हजरत असद को रखा और सबको कहा कि चादर के बोने पकड़ लिया सब ने बोने पकड़ लिए और फिर जब उसे जो खाने काबत पर चादर को रखा गया उसके बाद हजरत असद को नसब कर दिया गया सही बुखारी और सही मुस्लिम के हदीस में एक वाक्य आता है कि एक कबीला बनू मकसूम की एक खातून थी ठीक है जिसने चोरी कर ली थी और बड़े खानदान ऊंचे कबीले की खानून खानदान की जो खातून थी और बाज अहले ईमान के मुसलमानों ने चाहा कि इसे जो वो इसके हाथ ना काटे जाए चोरी करने पर तो बतौर सिफारिश की जो हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया तो जब हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सिफारिश करने की कोशिश की तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात नागवार गुजरी और चेहरा अनवर जब सुर्ख हो गया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया और उस खुतबे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमाई कि तुमसे पहली जो उम्मतें होती थी तुमसे पहली जो कौमें होती थी उसी वजह से हालात होती थी जब उनमें कोई बड़ा आदमी कोई अमीर आदमी चोरी करता था या कोई जब गलत काम करता था तो उसके जब वो हाथ नहीं काटे जाते थे उसको सजा नहीं दी जाती थी फिर आगे ने आगे बयान किया हदीस में खुदा की कसम अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा भी आज होती और बिफर्ज खुदा ना खासा उसने भी चोरी की होती उसके लिए आज हाथ सीरतदारों ने अपनी कुतुब सीरत में वाक्य बयान किया है कि जब गज़वा बदर में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुसलमानों को कामयाबी से सरफराज फरमाया तो और कुफार के जो 70 अफराद थे कैदी बनकर आए तो उन कैदियों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने जो कैदी मुसलमान नहीं हुए थे वो भी थे और कैदियों को जब वो उनके हाथ पांव वगैरह बंधे हुए थे तो हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बड़े नाज़ुक हाल में जब वो रहे थे तो जो हाथ बंधे हुए थे जरा टाइट थे और उससे उनको तकलीफ हो रही थी और उनकी जो है वो कराने की आवाज़ आ रही थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने चचा की कराने की आवाज़ वो बर्दाश्त ना हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो जागते रहे मुस्तरे रहे और एक सहाबी ने जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत देखी तो पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिजाज आली के अंदर भी घराने की वजह तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया कि मेरे चचा हजरत अब्बास जो कि मेरे चचा अब्बास हैं ठीक है वो उनके घराने की वजह से बेताब तो वो सहाबी ने जो चुपचाप गए और उन्होंने हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो हाथों की रस्सी थी उसको खींचा उन साहबी से बर्दाश्त नहीं हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चैन है मुस्तरिब है बर्दाश्त नहीं
तो कुछ देर बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कहानी के बाद नहीं आ रही, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या वजह है कि जो वो चचा जान के कहानी की आवाज नहीं आ रही। तो साहब ने बयान करते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जो हार की बंदिश थी उसको मैंने नरम कर दिया, ढीला कर दिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अदर फरमाया आसम ने कहा जाओ सारे कैदियों की रस्सियां उठी कर आप देखिए सुभान अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर बेदर पहुँचे। अगर साहबी ने जो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कि रस्सी गिरी की आपसे मैं सब गिरी और जब नहीं गिरी हुई थी तो आपसे इस जो वो चचा जान की रस्सी के मुताले भी कुछ इशार नहीं थी। जंगे हुनैन में जब कैदी आए तो उस मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने और बनू अब्दुल मुत्तलिब की कैदियों को जो बगैर किसी मुआवजे के जो मैं रिहा करता हूँ। अंसार माजरीन ने जब भी देखा तो उन्होंने भी कहा कि हम भी अपने कैदियों को जो बगैर किसी मुआवजे के जो आजाद करते हैं। फिर जो बनी सलमा और बनी फजा जो रह गए थे और वो ये चीज उनके लिए मामला अजीब था कि कोई दुश्मन आए आकर हमला करे ठीक है और वो कैदी भी बन गया हो ठीक है तो उसे बगैर किसी जब वो मुआवजे के छोड़ दिया जाएगी उनके लिए बात बड़ा मुश्किल थी ठीक है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये मामला देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर एक कैदी की कीमत जो 6 ऊंट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय की और ये जो हर कैदी की कीमत जो 6 ऊंट करार पाई ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अदा की और इस तरह ये तमाम कैदियों को आजाद कर दिया गया। आप देखिए कि ये अदल इंसाफ यानी जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कुछ कैदियों को जब वो बगैर मुआवजे के आजाद कर दिया गया है ठीक है ये अब जिनके कैदी हैं बनी सलमान बनी जो वो फजा और दीगर जो कबाइल है वो देखा कि वो बगैर मुआवजे के नहीं छोड़ना चाह रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी तरफ से फिदिया अदा किया ताकि जो वो अदल हो जाए सब रिहा हो जाए लाइन में जब वो सब बराबर हो जाएंगे मामला जब वो बराबर हो जाए ठीक है जैसा हो जाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से जो वो कैदियों का जो फी कह लें चार्जेस कह लें वो मुआवजा अदा करें। तो सीधे की तस्वीर के अंदर एक वाक्य बयान और मशहूर वाक्य है कि एक मुनाफिक शख्स था जो कि उसका यहूदी के साथ नाज़ा हो गया था मशहूर वाक्य। तो ये दोनों मुनाफिक शख्स जो था और यहूदी जो था ये दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब वो नाज़ा पेश हुआ है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की दलाइल सुनी और दलाइल सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी के हक में फैसला सुना। मुनाफिक को जब वो इस बात का दुख हुआ कि ये यहूदी था काफिर था मेरे हक में फैसला नहीं हुआ उसने सोचा कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब वो यहूदियों के जरा खिलाफ है ये मदीना के हक में फैसला दे। तो यहूदी ने जब वो यहूदी जब वो मुनाफिक जब वो यहूदी को लेकर हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आ गए और मामला पेश किया और यहूदी ने जब वो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बता दिया कि आपसे पहले जब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला जो कर चुके हैं ये सुनकर हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि मैं भी फैसला करता हूँ और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अंदर तशरीफ ले गए घर में और अंदर से तलवार लेकर आए और उस मुनाफिक की गर्दन उड़ा दी कहा कि उमर का फैसला ये है। जो शख्स जब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को ना माने तो फिर उसके मुकाबले उमर का फैसला ये है। जब मस्जिद नबी की तामीर का मामला पेश आया तो जिस जगह मस्जिद नबी तामीर होनी थी वो जगह जो थी वो यतीम बच्चों की मिल्कियत के अंदर थी और नबी करीम और तय हो गया कि इसकी कीमत अदा कर दी जाएगी बच्चों को इतनी बच्चों को और ये जमीन लेकर खरीद कर जो वो उस पर तामीर हो जाएगी अभी रकम जब तक पूरी अदा नहीं हुई थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बुनियाद रखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जब तक रकम पूरी अदा नहीं हुई बुनियाद नहीं रखी जाएगी
हालांकि जो वो ये किया जा सकता था, उनसे बात की जा सकती थी कि रकम अदा कर देंगे और ये अपनी तामीर करने की इजाजत दे रकम अदा करने का वक्त, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बगैर कीमत के जब वो मस्जिद जब तामीर की ये जो अदल की आला शान है। हुदैबिया के मौके पर आप देखिए कि जब तो ये शिकायत जो है ना बज़ाहिर जब वो सख्त थी और उसी दौरान जब ये माहिदा लिखा गया लिखा जा रहा था हज़रत अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान और कुफार की गिरफ्त से जब वो भाग कर और मुसलमानों के पास आ गए मुसलमानों ने बचा इनके जुल्म से तो उन्होंने कहा कि ये हमारा माहिदा वो ये तो सब मुसलमान ने इस माहिदे की आने के लिए जब वो पाबंदी की और हज़रत अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु को हवाले किए। और इसी तरीके से आप देखिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असहाब तारात थी ठीक है तो उसमें भी आप से मसलन करके असवाज की जो दरमियान की अदल की है ठीक है और असर के दरमियान असर से मगरिब तक का वक्त था जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो मुख्तस किया होता और हर जोजे मुतारा के बैठ जो जाया करते थे असर से मगरिब और जब वो एक फिक्स कर दिया था वक्त डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था टाइम को और हर एक जोजन तारा के घर जब बराबर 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 वक्त वो ठहरा करते थे वहां पर भी आसलम ने अदल फरमाया। हजरत उकबा बिन आमिर रजील्लाहु ताला अन्हु एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफर पर थे और एक ही ऊंट था तो एक ही ऊंट था कुछ देर चलने के बाद ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाओ ऊंट पर उसके बाद उस जब आगे चल दी तो फासला तय हो गया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उबा से कहा कि आप बैठ जाए मैं पैदल चलता हूँ। हजरत उबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने सामने लगे उन्होंने मना कर दिया कि नहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक है आप सवार हैं कोई मसला नहीं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसरार किया और कहा कि नहीं आपको बैठना है आप अदल हो गए कुछ देर मैं बैठूंगा कुछ देर आप बैठेंगे कैदर उनका बराबर बराबर फासला तय अब देखिए अदल की बहुत ही आला मिसाल है। अगर सहाबी जो वो ये नहीं चाह रहे थे कहते थे कि जो कोई बेअदबी ना हो जाए ठीक है कोई आप सब की शान आली में जब वो कोई वो जरा सा भी कोई कमी ना पैदा हो जाए ठीक है इसी वजह से चाह रहे थे ये खुश रस नहीं अदल मजीद ये देखिए कि मुहिमात वगैरह होती थी या मस्जिद कुबा की तामीर हो या खंदक की खुदाई हो तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के आम रब्बिल आलमीन के साथ बराबर बराबर शरीक रहते थे और मस्जिद कुबा की तामीर हो जब खंदक की खुदाई हो ठीक है या और कोई मौका आप सिलसिला साथ क्यों शरीक करते थे। यहाँ तक कि आप देखिए जब जंगी खंदक में एक बड़ी चट्टान सामने आ गई सहाबा से वो नहीं टूट रही थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो
इन मुहिमात में भी जब वो अदल का जो वो मामला किया और सहाबा से आगे ही थे। इसी तरह एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ जो सफर में थे और रास्ते में जो वो खाना पकाने की सूरत पेश आई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जितने खाना पकाने के लिए जो मजदूर थे उन तमाम लोगों को सहाबा में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब एक चीज है कि आग जलाने के लिए लकड़ियों का मामला था कौन लाए होगा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मैं लेकर आऊंगा तो आप सब समझे हो गए और अभी अभी तरह की सहाबा ने अपना काम किया। सही मुस्लिम की हदीस है कि एक मर्तबा एक सहाबी ने अपने एक बेटे को गुलाम जो वो हिबा किया गिफ्ट में गुलाम दिया अपने बेटे को और नबी खुद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर उन्होंने चाहा इस मामले पर जो वो कि उन्होंने गुलाम गिफ्ट कर दिया उस पर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह बना लें तो जब उस चीज़ की उन्होंने गुजारिश की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या आपने अपने बाकी बच्चों को भी जो गुलाम दिया तो उन्होंने कहा कि नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तो जुल्म का के मामले में गवाह नहीं बन सकता इसे वापस कर यानी अदल का मामला जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो आज की इस नशिस्त में हमने अदल की अहमियत को देखा हमने अदल की तारीफ देखी और हमने देखा कि हदीस में बात आई इस बुखारी की हदीस में कि लोगों के दरमियान अदल करना भी सदका है इसमें भी जरूर सदके का सवाब मिलता है। हमने देखा कि कुरान मजीद की आयत की रोशनी में हमने देखा उनकी अहमियत को देखा अल्लाह तआला फरमाते हैं कि बेशक मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ लोगों के दरमियान अदल करने का और एहसान करने का हुक्म देता हूँ। फिर हमने देखा सूरह मायदा आयत नंबर 8 की रोशनी में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम क्या देखो हुआ अखर मिन तक्वा कि तुम अदल किया करो और ये तक्वा की ज्यादा करें। फिर हमने सूरह नसा आयत 8 की रोशनी में देखा कि जब भी लोगों के दरमियान फैसला करवाने का मामला पेश आए तो उसे अदल के साथ वो फैसला करवाए जाए। फिर हमने देखा कि एक आदिल और एक जालिम जो बराबर नहीं उठ सकते। फिर हमने देखा कि अदल जो वो अदल किया जाए खा अदल की गवाही जो हो खुद अपने खिलाफ जा रही हो या रिश्तेदारों के या वालदैन के खिलाफ भी जा रही हो तब भी अदल किया जाए। हुक्मरान भी अगर अदल करेंगे तो उन्हें भी अजर मिलेगा। या हमने देखा कि हज रियासत के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो जो खातून थी फातिमा जिनका नाम था कबीला बनी मखज़ूम की खातून ने चोरी कर ली थी आप सब ने यहाँ पर भी अदल किया ये नहीं कि उसने खातून को छोड़ दिया अलग सिफारिश भी पेश की गई आप सब ने फरमाया कि खुदा की कसम अगर आए मोहम्मद की बेटी फातिमा भी होती उनको भी आज जो वो उनकी हाथ काटी गई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हमने देखा बदर के कैदियों के वालिद से एक सहाबी ने हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि मुसलमान नहीं हुए थे उनकी रस्सियां गिरी की दावत फरमाया तमाम कैदियों की जो रस्सियां गिरी कब्र पर चली उन्हें कि कैदियों ने हमने देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने और अब्दुल मुत्तलिब के कैदियों को बगैर मुआवजे के जो छोड़ दिया रिहा कर दिया अंसार माजरीन ने भी छोड़ दिया लेकिन कबीला बनू फजा और एक और कबीले के जो अफराद थे वो बगैर मुआवजे के नहीं छोड़ना चाह रहे थे तो आपसे सुन ने जो वो मुआवजा तय किया कि हर कैदी के छह ऊँटों के और मुआवजा खुद अपनी तरफ से अदा किया ताकि तमाम कैदी जो रिहा हो जाए इस रिहाई में इंसानियत मिले। हमने देखा कि मना एक जो वो मुसलमान जो कि मुनाफिक हो गया था और एक यहूदी का मामला पेश आया था आपसे सुनने ये नहीं कि यहूदी को यहूदी के खिलाफ जो मुसलमान को तरजीह दे ऐसा नहीं कि आप सुन रहे कि वो उस मुसलमान जो मुनाफी हो गया था उसके जो वो खिलाफ ही आ सकते हैं जो वो फैसला दिया क्योंकि वो हक पर अपनी और यहूदी के हक का फैसला दिया क्योंकि यहूदी हक पर। अबू जंदर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जो सुलह हुदैबिया में कुफार के हवाले किया जब भी अदल पर था फिर सहाबा के साथ अगर ऊंट पर बैठने का मामला होता तो उसमें भी आपसे अदल किया मुहिमात में भी आपसे सलमान जो वो सहाबा के साथ जो वो काम करवाने में जो शरीक रहते थे तो हर मामले में ये किए वर्दी कि आपसे सलमान खुद भी अदल किया और सहाबा को भी और अहले ईमान को भी आपसे सलमान अदल की तकीम किए और कुरान मजीद में भी हमने बेशुमार आयात जो पढ़ी है जहाँ पर ये के अदल की तकीम की अल्लाह ताला से दुआ है कि अदल को करने की अदल को समझने की अदल को इख्तियार करने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए और हमें जुल्म से बचने की तौफीक और हिम्मत अता करें।
اقول لكم بهذا واستغفر الله لكم الاسراف في المسلمين والمسلمين.